हेलो दोस्तों, नीतूज किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको पंचरत्न दाल बनाना बताऊंगी। लेकिन पंचरत्न दाल में मैंने एक नया ट्विस्ट दिया है, क्योंकि विंटर सीजन चल रहा है। या फिर आप इसे समर सीजन में भी बनाइए इस ट्विस्ट के साथ। आपके और आपके बच्चों की हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। इसे हम बहुत सारी सब्जियां ऐड करके बनाने वाले हैं, ताकि ये बहुत सारे विटामिन और प्रोटीन से भरपूर हो। पंचरत्न दाल बनाना बहुत सिंपल है, तो चलिए एक नए अंदाज में पंचरत्न दाल बनाकर तैयार कर लेते हैं। पंचरत्न दाल बनाने के लिए यहाँ मैंने 5 तरीके की दालों का इस्तेमाल किया है। 1/8 कप मूंग की दाल है, 1/8 कप ही उड़द की दाल ली है, और बिना छिलके वाली मसूर की दाल लेंगे। 1/8 कप ही चने की दाल लेनी है, और 1/8 कप ही हमें अरहर की दाल लेनी है। कोई भी एक कटोरी या कप सेट कर लें और सभी दालों को बराबर बराबर उसी कटोरी से माप कर लें। यहाँ मैंने मेजरिंग कप से 1/8 कप दाल ली है। सबसे पहले दालों को 4 से 5 बार पानी से अच्छे से धो लें। दाल हमने धोकर तैयार कर ली है। अब इसमें हम कुछ सब्जियां डालेंगे साथ ही साथ। तो यहाँ सब्जियों में मैंने थोड़ी सी लौकी ली है, इसे बारीक बारीक छोटा छोटा काट लिया है। एक गाजर को भी बारीक काट के लिया है, थोड़ी सी पालक को भी काट लिया है, और ये हरी मटर ली है, तो इसे हम डालेंगे। थोड़ी सी गोभी लिए हैं, गोभी को भी छोटा काट लिया है, इन्हें हम इसमें डालेंगे। आप कोई भी सीजनल सब्जी इसमें डाल के बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। अब एक कुकर लेंगे और उसके अंदर दाल डालेंगे, और दाल के साथ ही साथ हम इसमें सब्जियां भी डाल देते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्दी है। आपके बच्चों को दाल के साथ साथ सब्जियों के भी जितने विटामिन्स हैं वो सब एक साथ मिल जाते हैं एक ही बार में। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपके बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी। ये बहुत ही अच्छी बनती है। चलिए अब हम इसमें पानी डाल देते हैं। तो यहाँ मैं इसमें 4 कप पानी डालूंगी। इन सभी चीज़ों का मेज़रमेंट जो हमने दाल ली है वो टोटल 1 कप से कम है, और ये जो थोड़ी सी हमने सब्जियां ली हैं तो ये सभी सब्जियां मिला के लगभग 1.5 कप होंगी। इसके अंदर हम 4 कप पानी डाल देंगे और 1 चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और कुकर का ढक्कन लगा देते हैं। दाल को उबलने के लिए गैस पर रख देंगे। तो यहाँ मैं इसमें 4 से 5 सीटियाँ आराम से लूँगी। कुकर में 4 से 5 सीटी आ चुकी हैं। गैस बंद कर देते हैं और इसे साइड में रख लेंगे। तब तक हम इसके लिए जो हमें तड़का तैयार करना है वो रेडी करेंगे। दाल का तड़का बनाने के लिए यहाँ मैंने 2 मीडियम साइज के टमाटर को फाइनली चॉप किया है, 1 बड़े साइज के प्याज को भी बारीक काट लिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है कटा हुआ, 2 हरी मिर्ची को लंबाई में काट लिया है, और ये मैंने लगभग 1 से 1.5 इंच अदरक के टुकड़े को लंबाई में काटा है, और 1 दालचीनी का टुकड़ा लिया है, 2 तेज पत्ते लिए हैं। इन चीजों से हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो चलिए तड़का बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस पर एक पैन रख लेंगे और पैन में मैं यहाँ बटर डालूंगी। लगभग 50 ग्राम के करीब बटर हम इसमें डाल देते हैं। बटर से इस दाल में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। आप चाहें तो देसी घी का इस्तेमाल करें या फिर कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं। साथ ही हम इसमें 1 बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल डाल देते हैं और दोनों चीज़ों को मेल्ट होने देंगे। तो बटर और ऑयल अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को अच्छे से भुनने देंगे। 1/4 चम्मच ही हींग डाल देते हैं। हींग का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी है, तो हींग आप ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। और अब हम इसमें ये 2 तेज पत्ते डाल देंगे, दालचीनी का टुकड़ा डाल देते हैं। दोनों को अच्छे से भून लेंगे ऑयल के साथ। तो दोनों चीज़ें भुन गई हैं। अब हम इसके अंदर अपना कटा हुआ प्याज डाल देते हैं और प्याज को अच्छा सा सुनहरा होने तक भुनेंगे। बारीक कटी हुई अदरक डाल देते हैं। तो अब हम प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक भूनेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे 2 कटी हुई हरी मिर्ची। हरी मिर्ची को डाल के भून लेते हैं हल्का सा। साथ ही साथ इसमें डाल देंगे चॉप किया हुआ टमाटर।
अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक हमने दाल में भी डाला था, तो लगभग 1/4 चम्मच के करीब ही इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। थोड़ा सा नमक डाल के मैं टमाटर को अच्छे से भूनूंगी। इससे जो टमाटर है वो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो चलिए इतने टमाटर भूनते हैं, इतने हम दाल को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, दाल कितने अच्छे से पक गई है, बहुत ही बढ़िया से उबली है और इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। आपको जैसी पसंद हो वैसे रखें, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब वापस हम तड़के की तरफ चलते हैं। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं तो 1 चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच ही गरम मसाला डालेंगे। फ्रेंड्स, आप एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप मसाले डालते हैं तो गैस का फ्लेम लो होना चाहिए, नहीं तो मसाले जल जाते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं ताकि मसाले बहुत अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएं और एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर इसमें आए। मसाला अच्छे से भुन गया है तो इसमें हम अपनी दाल डाल देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी टेस्टी हेल्दी स्पेशल दाल बिल्कुल तैयार है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और एक बॉईल आने देते हैं। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दाल बिल्कुल तैयार है। इसे प्रेजेंट करने के लिए आप इसमें थोड़ा सा देसी घी में कश्मीरी लाल मिर्च डालकर तड़का लगा दीजिए इसके ऊपर, तो ये और भी बढ़िया टेस्ट देती है और बहुत ही सुंदर कलर आ जाता है ऊपर से। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।